हेलो गाइस। आज है मेरा मिनी व्लॉग का डे 1। आज मैं उठकर डायरेक्ट गाड़ी स्टार्ट करना चला गया। गाड़ी स्टार्ट करी तू चेक लाइट शो हो रही थी, गाड़ी मिसिंग कर रही थी। फिर मैंने अपनी कजिन को पकड़ा, फिर पैसा निकलवाए हम मैकेनिक का पास चला गए। Why we going so fucking fast? आखिर मसला क्या है? फिर उसने चेक करके बताया का कॉइल खराब हो गई है। फिर हमने न्यू कॉइल मंगवा का वो लगवाए। वो लगवाना के बाद फिर हमने बोला का अब टेस्ट ड्राइव लेकर देखते है। टेस्ट ड्राइव ली तू अब सही होगी थी। अब 9 ही मिसिंग कर रही थी। फिर हमने मैकेनिक को ड्रॉप किया, फिर हम घर का लिया निकल गए। अब मिलता है नए व्लॉग में। बाय गाइस।